रुदावल, भरतपुर कस्बे के निकटवर्ती कस्बे उज्जैन क्षेत्र के गांव कुंदेर गांव में खांसी का सिप समझकर एक किशोर एल्ड्रिन के सिप को पी गया, जिससे उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। गंभीर किशोर को आरबीएम चिकित्सालय भरतपुर में भर्ती कराया गया है। उज्जैन थाना के हेड कांस्टेबल मुकेश कुमार ने बताया कि गांव कुंदरनी वासी बलजीत घर में रखे एल्ड्रिन को पी गया। परिजनों की माने तो उसे दवाई कड़वी लगी तो उसने उल्टी कर दी, जिसके चलते बलजीत की तबीयत खराब हो गई। परिजन किशोर को उपचार के लिए आरबीएम चिकित्सालय लेकर पहुंचे, जहां 16 वर्षीय बलजीत का उपचार जारी है। सूचना पर थाना के चिकित्सालय पहुंचकर घटना की जानकारी ली है।